दुनिया में अजाब आता है मुसलमानों पर। मुसलमान होकर तुम अगर इस्लाम पर अमल नहीं करते, दावा तुम्हारा इस्लाम का हो और अमल तुम्हारा काफिराना हो, नाम लो तुम मोहम्मद का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इत्तिबा करो तुम मोहम्मद के दुश्मनों का, दावा करो अल्लाह और उसके रसूल की वफादारी का और तुम्हारी दोस्तियां हो अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मनों से, तुम कहो अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम को हम मानते हैं और सूदी कारोबार करके अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ ऐलान जंग किए रखो, असल अजाब दुनिया में मुसलमानों पर आता है।